हेलो दोस्तों, वेलकम ऑन माय न्यू वीडियो। मैं हूं सिम, आप देख रहे हो टेक एडिशन यूट्यूब चैनल। और दोस्तों आज आपके लिए लेके आया हूं, जैसा कि आपने थंबनेल में देख ही लिया होगा, आपके लिए मैं लेके आया हूं एक बजट फ्रेंडली मैकेनिकल कीबोर्ड जिसका बॉक्स ये रहा और इसकी अनबॉक्सिंग करने वाला हूं मैं। और देखेंगे कैसा है कीबोर्ड और कितने का है और क्या ये बजट फ्रेंडली है या नहीं है, सारी चीज़ें हम बात करने वाले हैं। शुरू करते हैं अनबॉक्सिंग, ज़्यादा देर नहीं करना भाई। जैसा कि मैंने इसको पहले ही काट पीट रखा है भाई, आया था तो देख के लेना पड़ता है ना। ये रहा हमारा कीबोर्ड, इसका ऊपर से लुक, बॉक्स का लुक कुछ इस तरह से है। बॉक्स काफ़ी अच्छा है, इसके अंदर और कुछ भी नहीं है। इसको ओपन करते हैं। टेंशन मत लो दोस्तों, असली कीबोर्ड यहाँ पे है। ये तो मैंने आपको झटका देने के लिए रखा हुआ था। और इसके अंदर मिलता है आपको क्या क्या, पहले एक कीबोर्ड मिलेगा और उसके साथ साथ आपको यहाँ पे मिलेगा कुछ यूजर मैनुअल कि आपको कैसे इसकी लाइट्स को कंट्रोल करना है। और यहाँ पे आपको इसका बिल देखने को मिल जाएगा, बिल को रखते हैं साइड में। और ये रहा हमारा कुछ यूजर मैनुअल, जैसा कि आप स्टॉप करके वीडियो को पढ़ सकते हैं। आप वीडियो पॉज करके इसको पढ़ सकते हैं अगर पढ़ना चाहे तो, बाकी इसमें हमको लगता नहीं कुछ पढ़ने वाली चीज़ें। पैकिंग अच्छी सी थी, मैंने इसको पहले से ओपन कर दिया था, पैकिंग काफ़ी अच्छी थी। तो ये रहा हमारा कीबोर्ड। सबसे पहले हम बात करते हैं इसकी कुछ क्वालिटी वगैरह के बारे में और उसके बाद हम इसको टेस्ट करके भी आपको दिखाते हैं। तो दोस्तों आप सबको, जैसा कि जितने भी लोग कीबोर्ड लेने जा रहे हो या फिर देख रहे हो, तो आप लोगों को इतना तो पता हो गया होगा वीडियो देखते देखते कि जो ब्लू स्विचेस होती हैं वो काफ़ी अच्छी होती हैं टाइपिंग के लिए या फिर मतलब कीबोर्ड्स के लिए, क्योंकि उसमें साउंड बहुत अच्छी सुनने को मिलती है, जिससे आपको मतलब एक अलग ही फीलिंग आती है कीबोर्ड टाइप करने में, अगर मैकेनिकल कीबोर्ड आप यूज़ करना चाहते हो तो। उसी तरीके से इसके अंदर आपको देखने को मिलेगा आपको ब्लू स्विचेस। हाँ, ये थोड़ा सा चीप क्वालिटी के ब्लू स्विचेस होते हैं क्योंकि आपको बजट में ऐसे ही मिलेंगे, लेकिन हाँ इसके टच क्वालिटी भी काफ़ी अच्छी है, जैसा कि आप यहाँ पे देख सकते हो। आपको इसकी आवाज़ सुना देता हूँ। मेरे को तो काफ़ी अच्छा लगा ये प्रोडक्ट। और इसकी जो वायर है वो भी ठीक ठाक ही है, अच्छी खासी मोटी दे रखी है और पूरी बॉडी इसकी फाइबर में बिल्ड हुई है। यहाँ पे आपको इसका माउंट मिल जाएगा। इस कीबोर्ड को थोड़ा सा उठा के रखने में हेल्प करता है इस तरीके से, नहीं तो ये ऐसे रखा रहता है। इसको इस तरह से रखने में काफ़ी हेल्प करता है। आपको लगाते हैं अपने लैपटॉप में और आपको टेस्ट करके इसको दिखाते हैं। सबसे पहले अगर मैं आपको इसकी प्राइस बता देता हूँ तो ये मुझे पड़ा है 1500 रुपये का, मोटा मोटा 1509 रुपये का मुझको पड़ा है, बट इसका मेन प्राइस है 1500 रुपये। एक 10 रुपये 5 रुपये इधर उधर चलता रहता है। इसका लिंक मैं आपको डिस्क्रिप्शन में दे दूंगा, वहाँ जाके इसको चेक कर सकते हो। और अगर आपको अच्छा लगे वीडियो तो वीडियो को लाइक कर देना। तो चलिए इसको कनेक्ट करते हैं लैपटॉप में और आपको दिखाते हैं। तो दोस्तों मैंने अपना लैपटॉप ओपन कर लिया है और अब मैं इसको कनेक्ट करता हूँ। और जैसे ही मैं इसको कनेक्ट करूँगा आप देखना कीबोर्ड के अंदर क्या होता है। क्या फील है भाई। तो दोस्तों ये रहा हमारा कीबोर्ड, हमने लैपटॉप में कनेक्ट कर दिया है। और जैसा कि टाइपिंग एक्सपीरियंस आपको पता है मैकेनिकल कीबोर्ड का काफ़ी अच्छा आता है, तो मुझे उसको करके दिखाने की ज़रूरत है नहीं। मैं आपको इससे कुछ लाइटिंग सेटअप दिखा देता हूँ, जिसमें आपको कुल मिला के 20 मोड देखने को मिल जाते हैं, 20 लाइटिंग मोड देखने को मिलेंगे। और सभी 20 मोड कैसे काम करते हैं आपको यहाँ पे FN के साथ साथ इन 1 2 3 4 और ये 5, ये पाँचों बटन के साथ आप खिलवाड़ कर सकते हो। हर बटन में आपको 4 मोड देखने को मिल जाएंगे। तो यहाँ पे कुछ इस तरह से है इस कीबोर्ड का रिव्यू, जैसा कि आप देख सकते हो। तो दोस्तों ये था हमारे क्वांटम QHM 9850 का अनबॉक्सिंग वीडियो। और अगर आप बोलोगे तो इसका रिव्यू वीडियो भी मैं बना दूंगा कुछ दिन यूज करने के बाद, इसका एक्सपीरियंस लेने के बाद इसका रिव्यू वीडियो भी बना दूंगा अगर आप कमेंट में बोलोगे तो। और दोस्तों अगर वीडियो पसंद आई वीडियो को लाइक, चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिएगा, सपोर्ट बनाइए दोस्तों। मिलते हैं किसी और वीडियो किसी और नए गैजेट्स के साथ। बाय बाय।